हेलो गाइस, आज की जर्नी हमारी होने वाली है धर्मधरा टू अहमदाबाद। आपने पिछले व्लॉग में तो देखा ही होगा, पठानकोट से लेके मैं अहमदाबाद तक आया। फिर आगे का मैंने व्लॉग नहीं बनाया क्योंकि अहमदाबाद मेन पड़ता है भाई। और आज की जर्नी हमारी होने वाली है 2 से 3 घंटे की। एक स्टॉपेज हमारी ट्रेन कवर करेगी और आज हम सफ़र करने वाले हैं S5 कोच पे, जो है स्लीपर कोच। चलो करें जर्नी स्टार्ट। और आज की हमारी जर्नी होने वाली है ट्रेन नंबर 16505, जो कि गांधीधाम से चल के बेंगलुरु तक जाती है। गाइस, हमारी ट्रेन आ चुकी है। हमारी ट्रेन अपने टाइम से 10 मिनट लेट चल रही है अभी इस टाइम। और आज का हमारा कोच है S5। हमारी ट्रेन में लगा है WDP 4D। with LHB coaches. S5 ये है हमारा कोच। Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Arriving at रामगढ़ जंक्शन। भाई ट्रेन काफ़ी स्लो है। अहमदाबाद से बाय रोड जाओ तो 2 घंटे लगते हैं और ट्रेन 3 घंटे लेट है, बल्कि ट्रेन को इससे कम टाइम लेना चाहिए था।
विरामगढ़ जंक्शन, विराम गांव। हमारी गाड़ी पहुंचेगी विराम गांव जंक्शन में, विरामगढ़ विराम गांव को ऐसे के नाम। फिर इसका जहाँ पर 2 मिनट का होल्ट है, देख सकते हैं मेरे पीछे हमारी ट्रेन।